तो दोस्तों आप जो देख रहे हैं, आज मेरा पास आया हुआ है होंडा ग्राजिया bs6 दोस्तों। तो इसका प्रॉब्लम मैं बता रहा हूँ। इंजेक्शन ऑन कर लिया, इसका मैंने सेल्फ मार लिया। अब नीचे का नॉइस पूरा यहाँ से साउंड कर रहा है दोस्तों। आपने इसे खोल के देखने वाला हूँ इसका कौन सा बेयरिंग खराब है। तो आप सब देख सकते हैं, मैंने गियर बॉक्स को खोल लिया है, ये देखिए। तो अभी मैं ये बेयरिंग को नया डाला हूँ, ये देखिए कितना साउंड कर रहा है। ये बेयरिंग को नया डाला हूँ, यहाँ पे रहता है। मैंने अभी यहाँ डाल के पिनियम वगैरह लगा लिया है, देख सकते हैं आप। ये सारा फिट करता हूँ। फिट करने के बाद आप सभी को दिखाता हूँ दोस्तों साउंड बंद हुआ है कि नहीं।